दोस्तों, अगर आपने अपने सैमसंग मोबाइल को हार्ड रीसेट किया है और हार्ड रीसेट करने के बाद में आपका सैमसंग मोबाइल एफआरपी लॉक पे रुका हुआ है, एफआरपी लॉक से आगे नहीं बढ़ रहा है, तो आपको क्या करना है मैं आपको बताता हूँ। वीडियो को ध्यान से देखते रहे, वीडियो को थोड़ा भी स्किप ना करें। तो यहाँ पे दोस्तों हमारा जो फ़ोन है वो पासवर्ड के लिए बोल रहा है। ठीक है, तो पासवर्ड हमें याद नहीं है, तो हम क्या करेंगे, सिंपल से इस पर क्लिक कर देंगे। तो दोस्तों आप ये देख सकते हो, हमारे फ़ोन में यहाँ पे गूगल अकाउंट लगा हुआ है। ठीक है, हमारे फ़ोन जो है यहाँ से आगे नहीं बढ़ता है। मैं आपको दिखा देता हूँ दोस्तों, हमारा जो फ़ोन है यहाँ से आगे नहीं बढ़ता है। ठीक है, आप भी देख लीजिए। ठीक है, हमारे फ़ोन जो है यहाँ पे रुका हुआ है, हमारा फ़ोन यहाँ से आगे नहीं बढ़ता है। तो आपको क्या करना है, सिंपल से आपको बैक आना है। ठीक है, और बैक आने के बाद में दोस्तों आपको यहाँ पे जो आपको अपना इमरजेंसी दिखाई दे रहा है, अपने इमरजेंसी पे क्लिक करना है। और दोस्तों यहाँ पे आपको एक कोड डायल करना है। ठीक है, तो आपको यहाँ पे डायल करना। दोस्तों वीडियो को ध्यान से देखते रहे, वीडियो को थोड़ी भी स्किप ना करें। अगर आप वीडियो को स्किप कर करके देखोगे तो आप कुछ चीज़ें मिस कर जाओगे। तो इसलिए मैं आपसे पहले ही बोल रहा हूँ, वीडियो को ध्यान से देखें। तो आपको क्या करना है, सिंपल से अपने इमरजेंसी पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको डायल करना है *115736219755#। आपको दोस्तों यहाँ पे कोड डायल करना है *115736219755#। और दोस्तों आपको ये कोड डायल करने के बाद में सिंपल से इस पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों आपको एक काम और करना है। ठीक है दोस्तों, वो काम करते ही आपका फ़ोन अनलॉक हो जाएगा। तो आपको क्या करना है, आपको इस पर क्लिक करना है और इस पर क्लिक करने के बाद में दोस्तों आपको फिर आपको क्या करना है मैं आपको बताता हूँ। वीडियो को ध्यान से देखते रहें दोस्तों। इस पर क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पे इंग्लिश पे क्लिक करना है और फिर ओके पे क्लिक करना है, फिर स्टार्ट पे क्लिक करें। फिर इसको नेक्स्ट करें, फिर ऐड नेटवर्क पे क्लिक करें। और फिर दोस्तों आपको यहाँ पे जो आपको सेटिंग दिखाई दे रही है इस पर क्लिक करना है। और इस पर क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पे रिसेट टू डिफ़ॉल्ट सेटिंग पे क्लिक करें, फिर रिसेट कीबोर्ड पे क्लिक करें। और इन दोनों को दोस्तों आपको रिसेट कर देना है। ठीक है, रिसेट कीबोर्ड सेटिंग और एरिस, इन दोनों को आपको रिसेट कर देना है। इसके बाद में आपको बैक आना है और बैक आने के बाद में दोस्तों आपको फिर इंग्लिश पे क्लिक करना है, फिर थ्री डॉट पे क्लिक करें। फिर आपको इस पे क्लिक करना है फिर आपको मैनेज पे क्लिक करना है। और मैनेज पे क्लिक करने के बाद में आपको क्या करना है, आपको नीचे आना है। और नीचे आने के बाद में दोस्तों आपको आपको यहाँ पे इसको सेलेक्ट कर लेना है, इसको भी कर लेना है। और फिर दोस्तों इसको भी सेलेक्ट कर लेना है और दोस्तों इसको भी आपको सेलेक्ट कर लेना है। ठीक है दोस्तों, इनको सेलेक्ट करने के बाद में आपको ऊपर आ जाना है। और ऊपर आने के बाद में आपको जो इंग्लिश यूएस दिख रहा है इसको ऑफ कर देना है। ठीक है, आपको इसको ऑन कर देना है। फिर थ्री डॉट पे क्लिक करना है, फिर चेक फॉर अपडेट पे क्लिक करना है। ठीक है, तो आपको दोस्तों जो दिखाई दे रहा है इंग्लिश यूएस, इसको आपको ऑफ रहने देना है। ठीक है, इसको आपको ऑन नहीं करना है। फिर आपको बैक आना है और बैक आने के बाद में दोस्तों आपको यहाँ पे जो हाइक दिख रहा है आपको हाइक, इसको आपको ऑन कर देना है। और इसको ऑन करने के बाद में फिर आपको क्या करना है मैं आपको बताता हूँ। वीडियो को ध्यान से देखते रहें। इसको भी दोस्तों आपको ऑन कर देना है और इसको भी ऑन कर देना है। ठीक है, और फिर आपको क्या करना है मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आ जाए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर लें। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि मैं ऐसी अच्छी अच्छी वीडियो लाता रहता हूँ। तो दोस्तों फिर आपको क्या करना है मैं आपको बताता हूँ, वीडियो को ध्यान से देखते रहें। फिर आपको दोस्तों रिसेट टू डिफ़ॉल्ट सेटिंग पर क्लिक करना है और फिर रिसेट, सॉरी दोस्तों, फिर आपको यहाँ पे जो आपको ये दिख रहा है दोस्तों एरेस, इसको आपको एरेस कर देना है। ठीक है, आपको दोस्तों रिसेट कीबोर्ड सेटिंग को रिसेट नहीं करना है, सिर्फ दोस्तों आपको इसको रिसेट करना है। ठीक है, और इसको रिसेट करने के बाद में फिर आपको क्या करना है, बैक आना है।
और बैक आने के बाद में फिर आपको क्या करना है, फिर आपको इंग्लिश इंडिया पे क्लिक करना है, फिर ओके पे क्लिक करना है और फिर स्टार्ट पे क्लिक करें, फिर इस पर क्लिक करें, फिर नेक्स्ट, फिर नेक्स्ट। तो दोस्तों अब फिर आपको क्या करना है, फिर नेक्स्ट पे क्लिक करना है, फिर नेक्स्ट, सॉरी दोस्तों, फिर आपको डोंट कॉपी पे क्लिक करना है। तो दोस्तों हमारे फ़ोन में जो FRP लॉक था वो अनलॉक हो चुका है, मैं आपको दिखा देता हूँ, वीडियो को ध्यान से देखते रहें। दोस्तों अभी देख सकते हो हमारे फ़ोन में यहाँ पे स्किप का ऑप्शन नहीं था, वो स्किप का ऑप्शन आ चुका है, ठीक है। तो हमें स्किप पे क्लिक करना है, फिर स्किप करें। दोस्तों जो ट्रिक मैंने आपको बताई है, दोस्तों ये ट्रिक सैमसंग के जो ओल्ड फ़ोन है सिर्फ उनमें काम करेगी, मैं आपको पहले ही बता दूँ। सैमसंग के दोस्तों जो ओल्ड फ़ोन है दोस्तों, ये ट्रिक उनमें काम करेगी, ठीक है। तो मैं तो दोस्तों हमारे फ़ोन में जो FRP लॉक था वो अनलॉक हो चुका है, मैं आपको दिखा देता हूँ। दोस्तों यहाँ पे वीडियो की स्पीड थोड़ा तेज़ कर देता हूँ, वरना वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी।